अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप लोग? सब ठीक ठाक हैं, सब कैसे हैं? मज़े में हैं। उम्मीद करता हूँ आप लोग सब ठीक ठाक होंगे। गुड मॉर्निंग टू यू ऑल। सुबह सुबह का टाइम है, ऑलमोस्ट 8 बज रहे हैं। तो सुबह 7 बजे मैं घर से निकला हूँ। काफ़ी टाइम हो गया है, वीलॉग नहीं बनाया है, तो आज सुबह एक छोटा सा सोचा कि एक वीलॉग बनाऊँ, क्योंकि बारिश हो रही है। कल रात भी पूरी रात बारिश हुई है यहाँ पे, रात में भी पूरी रात बारिश हुई है। अभी भी हल्की फुल्की बूंदाबांदी चल रही है। तो मैंने सोचा कि आप लोगों को सिंध की ब्यूटी दिखाऊं। बारिश में देखें कि हमारा जो सिंध है, देखें बड़ा पूरा पाकिस्तान ही खूबसूरत हो जाता है बारिश के बाद। अभी मैं ऑफिस जा रहा था तो सोचा कि रास्ते में आपको एक खूबसूरत से मनाजिर दिखाऊं बारिश के बाद। और बारिश में जो खूबसूरत मनाजिर हैं फील्ड्स के, गाँव के, और जो खेत होते हैं उनके। और आप लोग सुनाएं कैसे हैं? ठीक ठाक है? सब कैसे हैं? आप लोग सुनाएं, आप लोगों के यहाँ बारिश वगैरह हुई है? कैसे एंजॉय करते हैं आप बारिश में? इत्तेफाक ऐसा है कि जो अच्छी बारिश हुई वो रात में हुई। दिन में एक बार बारिश हुई सैटरडे को, काफ़ी एंजॉय किया मैंने। वीलॉग बनाने की काफ़ी कोशिश की, लेकिन बारिश इतनी ज़्यादा थी कि मैं मोबाइल बाहर नहीं लेके जा सका। कोई बात नहीं, अभी बनाते हैं वीलॉग। मैं दिखाता हूँ आप लोगों को बारिश का मज़ा। सुबह सुबह हर टाइम का एक अपना मज़ा है ना बारिश में, लेकिन सुबह सुबह बंदा उठे नींद से और बारिश हो और आप ऑफिस जाओ या एंजॉय करो, कुछ भी करो। और सुबह का जो टाइम है ना बारिश का, अर्ली मॉर्निंग, सो ब्यूटीफुल। मुझे तो बहुत ज़्यादा पसंद है। अभी मेरा तो बहुत दिल कर रहा है, हालांकि मैं ऑफिस के लिए रेडी हूँ, तो मेरा तो बहुत दिल कर रहा है कि इन्हीं कपड़ों में जाके बाहर एंजॉय करूँ। देखते हैं, आगे चलते हैं, देखते हैं ऐसी कोई जगह ढूंढते हैं जहाँ पे हम खड़े हो सकें, हल्की फुल्की बूंदाबांदी में एंजॉय करें। चलें गाइस, चलते हैं। बारिश एक अल्लाह ताला का एक ऐसा मौजज़ा है जिसमें इंसान से लेके हर वो मखलूक जो दुनिया में एग्जिस्ट करती है वो खुश होती है। ये परिंदे देखें, कबूतर सुबह सुबह का टाइम में देखें कितने खुश हैं। बारिश अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत है, बहुत बड़ी। और हमारे हैदराबाद की यही हाल है, बस थोड़ी सी बारिश हो जाए, ड्रेनेज सिस्टम है नहीं, लोगों का रॉन्ग वे में आना। ये देखें, पानी से बचने के लिए यही हाल है। पाकिस्तान है, पाकिस्तान जिंदाबाद। मेरी नज़र में ये सिंध का सबसे खूबसूरत टूल प्लाजा है। देखें साइड में कितनी ज़बरदस्त दरख्त की कटिंग की हुई है इन्होंने। और ये मीरपुर खास वाला ये टूल प्लाजा, ब्यूटीफुल, सो ब्यूटीफुल। अरे बारिश की वजह से जो है अभी थोड़ा बारिश हो रही है। देखें ये टूल प्लाजा कितना खूबसूरत बनाया है इन्होंने। देखें इस ये दरख्त की कटिंग वगैरह देखें, बहुत ज़बरदस्त टूल प्लाजा है ये। आई लाइक इट। मेरा तो यहाँ से दिल्ली का आना जाना है, लेकिन लुक एट दिस, हाउ ब्यूटीफुल इट इज़। आप लोगों ने बड़े बड़े बैंक्वेट्स देखे होंगे, ऐसा बैंक्वेट आपने कहीं पे भी नहीं देखा होगा। ये देखें, एक शिप के शेप में इन्होंने एक बैंक्वेट बनाई है मीरपुर खास और हैदराबाद के रोड पे। स्टार्टिंग में जब हम हैदराबाद वाला टूल प्लाजा क्रॉस करते हैं, क्रूज़ क्लब बैंक्वेट। ये टोटली इन्होंने जो है ना क्रूज़ शिप की तरह आगे से फ्रंट में शेप देके बनाया है। अंदर से भी मुझे अच्छा लगता है। कभी गया नहीं हूँ, अगर इंशाल्लाह कभी गया तो इस पर भी हम एक वीलॉग बनाएंगे। देखें क्रूज़ क्लब बैंक्वेट। ये है हमारा टेंडो जाम सिटी, और ये सिंध एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी टेंडो जाम। इस पर भी मैंने लास्ट टाइम एक वीलॉग बनाया था, छोटा सा, इतना डिटेल में नहीं था, लेकिन मैंने छोटा सा एक वीलॉग बनाया था। यहाँ के मनाजर, ओए होए होए, बहुत ज़्यादा खूबसूरत यूनिवर्सिटी बनाई है इन लोगों ने। और ये रोड तो ऐसा है, आप इंजॉय करते जाएं। देखें रोड कितना ज़बरदस्त बना है, मीरपुर खास तक VIP रोड, एंजॉय करते जाएं। ये जो चीज़ें ना सबसे ज़्यादा मुझे पसंद आती है, ये आम के देखें बड़े बड़े दरख्त। जब भी मैं गर्मियों में यहाँ से वापस ऑफिस जाता था, ऑलमोस्ट रमज़ान में दिन में, तो इतनी ज़्यादा गर्मी हुआ करती थी और मैं इन दरख्तों की छाँव में खड़ा होकर ऐसा एंजॉय करता था। अभी भी इतनी ज़बरदस्त खुशबू आ रही है बारिश के बाद, जो दरख्तों से खुशबू आती है इतनी ज़बरदस्त। आई लाइक दिस एरिया। ये देखें हर जगह पे ये आम के ही पेड़ है। मैं आपको वैसे भी व्यू दिखाता हूँ, बहुत ज़्यादा, यानी इतनी एक्साइटमेंट होती है यहाँ पे। आप नॉर्मली अगर गर्मी के दिनों में यहाँ पे आप आएंगे और इतनी ठंड होती है यहाँ पे, इतना मज़ा आएगा आप लोगों को। ये मीरपुर खास के रोड पे जो ये आम के पेड़ है ना, ये वहीं का ही मंजर है। मैं दिखा दूँ आपको सारा। ये देखें गाइस कितने बड़े बड़े दरख्त हैं यहाँ।
आम के। गर्मी में आप यहाँ पे खड़े हो जाए ना इनके नीचे, ऐसी ठंड प्रोग्राम होती है, एसी की ज़रूरत ही नहीं है आप लोगों को। देखें कितने बड़े बड़े। अभी मैं कोशिश कर रहा हूँ कि एक ऐसी जगह ढूंढूं जहाँ से मैं ऊपर से व्यू लूँ और अच्छा सा व्यू आए, फील्ड का भी व्यू आए और हम तकरीबन सारा मनाज़र भी देखें। एक व्यू है सामने, रोड बन रहा है नया, वो थोड़ा हाइट पे, तो वहाँ चलते हैं, ऊपर से मनाज़र दिखाता हूँ मैं आपको। सुबह सुबह बारिश के मनाज़र। ये है वो रोड नया जो बन रहा है, अभी बना नहीं है, हाफ ही बना है। ये ऐसा है कि हम ऊपर जो है हाइट पे चल के वहाँ से ज़बरदस्त सा व्यू लेंगे। ये देखें गाइस, ऊपर से व्यू देखें, पानी पानी हर जगह पे। ये देखें फील्ड, अपना ही मज़ा है, अपना ही मज़ा है ग्रीनरी का। सुबह सुबह के टाइम अगर ग्रीनरी बंदा देखे तो वैसे ही बंदा फ्रेश हो जाता है। ये मैं बिल्कुल ऊपर हाइट पे आ गया हूँ। ये देखें, ये रोड अभी बन रहा है, अंडर प्रोसेस है। नाइस। ये देखें इन्होंने सारा ये केला लगाया हुआ है, केले के दरख्त हैं यहाँ पे। बहरहाल हम हैदराबाद से टंडोला जाते हैं तो आलमोस्ट यहाँ पे दो ही चीज़ें ज़्यादा होती है, केला और एक आम। आम का सीज़न ख़त्म हो गया, इस बार काफ़ी आम खाए हमने भी। देखें मौसम तो बड़ा ज़बरदस्त हो रहा है, बारिश तो कभी भी हो सकती है। आप लोगों को कैसा लगता है सुबह सुबह अगर आप लोगों के यहाँ ऐसा मौसम हो और आप इंजॉय करें? भाई मैं तो बड़ा लकी हूँ कि आज सुबह सुबह मुझे ये मंज़र देखने को मिल गया, और थोड़ा टाइम भी है तो इसलिए। ये देखें लोग सुबह सुबह हर कोई काम पे जा रहा है, मैं भी काम पे जा रहा हूँ। ये बेचारे देखें, ये गरीब मज़दूर लोग ये काम पे जा रहे हैं। तो गाइस ये था आज छोटा सा एक वीलॉग। मेरा बहुत दिल कर रहा था कि बारिश पे एक वीलॉग होना चाहिए, लेकिन मसला ये है कि बारिश की टाइमिंग रात को ऑलमोस्ट, और या तो हम ऑफिस होते हैं या तो होती है रात को बारिश। बहरहाल अभी सुबह सुबह अच्छा हुआ मुझे नसीब हो गई ये मोमेंट में, आई वाज वेटिंग फॉर इट। बड़ा अच्छा लगा मुझे। आप लोगों को कैसा लगता है जब आप काम पे जाते हैं, आप सुबह उठते हैं तो बारिश हो रही हो और ऐसे मनाज़िर हो, ख़ास करके जो गाँव में लोग रहते हैं? आई लव इट, आई लव इट। बहरहाल अपना बहुत सारा ख्याल कीजिएगा, दुआओं में याद कीजिएगा। इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीलॉग में। इंशाल्लाह कोशिश करूँगा कहीं और जाके अच्छा सा वीलॉग बनाऊँ आप लोगों के लिए। तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल कीजिएगा, दुआओं में याद कीजिएगा, अपने पेरेंट्स का बहुत ज़्यादा ख्याल कीजिएगा। जज़ाकल्लाह।